आज जो बात कहने जा रहा हूं वो कुछ लोगों को बुरी लग सकती है, मगर सच्चाई हमेशा कड़वी ही होती है। जब बाप बूढ़ा हो जाता है तो उसकी हर खांसी घर वालों को परेशान करने लगती है। रात को जब वो खांसता है तो बेटा करवट बदल लेता है, बहू बड़बड़ाती अब तो मरी जाओ। अरे मूर्खो, जिस बाप ने कभी तुम्हें रात रात भर गोद में झुलाया था, आज उसी की खांसी तुम्हें सोने नहीं देती। वक्त सुनता नहीं, वक्त दिखाता है बेटा। आज तू उसकी खांसी से परेशान है, कल तेरी खांसी से तेरा बेटा भी तंग आएगा। माँ बाप की खांसी में भगवान की दुआ होती है, उन्हें बोझ नहीं है, बरकत समझो। क्योंकि जब वो चले जाते हैं तब पता चलता है खामोशी भी खांसने लगती है।